Good evening everyone and welcome back to our channel. I am Twinkle Patra from IIM Law College and currently a legal intern at Lexis and Company, and today the topic that I am going to start is Lok Adalat. So Lok Adalat is one of the alternative that was established for the dispute resolution mechanism, and it was made to cope with the cases that are pending in court, especially subordinate courts. So at the time when Lok Adalat was made, it was seen that some are the cases that are pending with the court and court doesn't have enough time so that it can see small cases or tribal cases. So the Lok Adalat was made, and now Lok Adalat have received statutory status through the Legal Service Authorities Act 1987. So what was the need for making a Lok Adalat? So it was needed for equality, as equality is a modern system of jurisprudence and administration of justice, and it could only be achieved when translated to reality. Yes, we people talk about equality so much, but we don't know how to achieve it. So if we will turn this concept of equality in reality, then only we will be able to receive it. And socio-economic condition in India doesn't give access to equal justice. So the social economic conditions that are prevailing in India nowadays doesn't give us equal justice so that the equality can be made. It is only possible when there will be a legal aid available to all, and law and justice should go hand in hand, then only equality will be given. So it was in Article 39A of Constitution provide free legal aid to meet this objective. Government forms SILAS, that is Committee for Implementing Legal Aid Schemes, and SILAS was the organization that adopted Lok Adalat as strategic programs. And Lok Adalat matlab hota hai people ka court, matlab people's court. Lok Adalat was specially made for people so that poor people can come and get remedies. It is non-formal adalat whose aim is to voluntarily bring settlement in disputes. But jo SILAS thi uske bahut sare ड्रॉबैक्स थे, इसीलिए क्या हुआ था, डिसाइड हुआ था कि स्टैट्यूटरी लीगल सर्विस अथॉरिटीज एट नेशनल, स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल सो दैट प्रोवाइड इफेक्टिव लीगल एड प्रोग्राम्स. तो इट वॉज डिसाइडेड दैट एक स्टैट्यूटरी लीगल अथॉरिटी बनेगी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, नेशनल लेवल पे और स्टेट लेवल पे, ताकि जो लीगल एड का जो मोटो था वो अचीव हो सके. सो लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट क्या थी? लीगल सर्विस बिल 1987 वॉज इंट्रोड्यूस इन लोकसभा ऑन 24 अगस्त, सो दैट द कंपनसेशन ऑफ स्टैट्यूटरी लीगल सर्विस अथॉरिटी कुड बी अचीव्ड. एंड द एक्ट केम इन टू फोर्स इन 9/11/1995 को ये एक्ट आया था, लेकिन जो चैप्टर 3 था एक्ट का वो फोर्स में आया डिफरेंट डेट में, क्योंकि चैप्टर 3 जो था वो स्टेट से रिलेटेड था, तो हर एक स्टेट पे डिफरेंट डिफरेंट डेट में आया. तो लास्ट अमेंडमेंट इस एक्ट में 2000 में ही हुई है. कमिटेड कमेटी फॉर्म हुई थी इस एक्ट के दौरान नेशनल, स्टेट नेशनल पे, स्टेट पे और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे. और सेक्शन 25 ऑफ द एक्ट जो है हमें ओवर रिटन इफेक्ट बताता है. नाउ नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ क्या हैं? तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूट किया गया, तो उन्होंने एक बॉडी बनाई दैट वॉज नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी. और इसके अंदर जो था, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वॉज पैट्रन इन चीफ, एंड सर्विंग और रिटायर्ड जज जो थे सुप्रीम कोर्ट के वो एग्जीक्यूट चेयरमैन बने और मेंबर सेक्रेटरी बने. और जो अथॉरिटी हैव टू कोऑर्डिनेट विद अदर अथॉरिटी इन डिस्चार्जिंग इट्स फंक्शन. तो जो नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी थी वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाई, और उनको कोप अप करना पड़ता था अदर अथॉरिटीज से ताकि वो फंक्शन अपने अच्छे से कर पाएँ. और इनका मेन फंक्शन तो यही था कि इफेक्टिव एंड इकोनॉमिकल स्कीम बने और लीगल एड मिले सबको, और जो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल से कोऑर्डिनेट कर पाएँ ताकि सबको लीगल एड मिल सके. अब इसके अंडर सुप्रीम कोर्ट लीगल सर्विस कमेटी आता है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने ही बनाया है, जिसका पर्पस था एक्सरसाइज करना पावर को और फंक्शन ऑथोराइज बाय सेंट्रल अथॉरिटीज. सो कमेटी कंसिस्ट ऑफ सिटिंग जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट हु शैल बी द चेयरमैन, सेक्रेटरी एंड प्रिस्क्राइब नंबर ऑफ अदर मेंबर्स. सो दीज वर द कमेटी अंडर सुप्रीम कोर्ट लीगल सर्विस कमेटी. नाउ स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटीज क्या है? सेंटर हमने पढ़ ली है, स्टेट ऑब्वियसली स्टेट गवर्नमेंट ने बनाई, और इसका जो फंक्शन था टू एक्सरसाइज द पावर एंड फंक्शन अंडर द एक्ट, और इनको सेंट्रल गवर्नमेंट के जो सारे वो थे पावर्स थे उनको मानने पड़ते थे, सारे जो वो देते थे जितने भी हुकुम, मतलब जितने भी वो बताते थे कि ये करना है, तो स्टेट को मानना पड़ता था. यहाँ पे भी चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट जो था पैट्रन इन चीफ था, और सर्विंग और रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट जो थे वो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन थे. और ये जो हाई कोर्ट के सर्विंग और रिटायर्ड जज थे नॉमिनेटेड बाय गवर्नमेंट विद कंसल्टेशन ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट.
नाउ इन्होंने हाई कोर्ट ऑफ लीगल सर्विस कमेटी बनाया, ये स्टेट ने बनाया. इसका पर्पस था टू परफॉर्म पावर एंड फंक्शन डिटरमाइंड बाय स्टेट अथॉरिटी. कमेटी कंसिस्ट ऑफ सिटिंग जजेस ऑफ हाई कोर्ट हु शैल बी चेयरमैन सेक्रेटरी और प्रिस्क्राइब नंबर ऑफ अदर मेंबर्स. सो ऐसी ही डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी बनी जिनको स्टेट गवर्नमेंट ने ही बनाया था. इनके अंडर एक तालुक लीगल सर्विस कमेटी बनी थी जिनकी स्टेट अथॉरिटी ने ही इनको बनाया था. और जो इनका फंक्शन था इनको सेंट्रल के भी मानने पड़ते थे ओपिनियंस वगैरह, रूल्स वगैरह, और स्टेट के भी मानने पड़ते थे और एक कोऑर्डिनेट करना पड़ता था ताकि ये अपनी एक्टिविटीज़ को ढंग से कर पाएँ. और जितने भी मेंबर्स होते थे, स्टाफ ऑफ द अथॉरिटीज होता था या कमेटी एंड लोक अदालत शुड बी अ पब्लिक सर्वेंट अंडर द IPC. इट वॉज कंपल्सरी. जितने भी मेंबर्स हैं इसके, चाहे वो इसके हैं सेंट्रल के हैं, नेशनल के हैं या डिस्ट्रिक्ट के हैं, उनको जो है हम गवर्नमेंट सर्वेंट होना ज़रूरी था क्योंकि IPC में कोडिफाइड था. सो दैट्स इट फॉर द वीडियो एंड आई होप यू लाइक दिस एंड यू अंडरस्टैंड इट. एंड इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन कमेंट मी डाउन बिलो एंड ऑल्सो कीप लाइकिंग, कीप शेयरिंग एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग.